बैक साइड देख लेंगे गाइस। आपका जो सेकंड रैपिड आ रहा है, रैपिड का नाम है रिटर्न टू सेंटर। ओके, तो प्लीज चेयर्स द पेडल जल्दी से सभी लोग। एंड गाइस लाउडली से गंगे मैया की गुड। चलिए गो फॉरवर्ड अगेन टीम। अच्छे से गाइस कोऑर्डिनेशन में चलाएंगे। चलिए चलिए कीप रोइंग कमान। ओके थोड़ा रिलैक्स। ठीक है, जब भी आपको पानी लगे तो अपनी बॉडी को बाहर के लिए प्रेस नहीं करना है। ओके, अंदर प्रेस करना है राफ्ट की तरफ। चलिए गो फॉरवर्ड। कंटिन्यू कंटिन्यू। चलाएंगे फास्ट। ओके स्टॉप टीम। ब्रदर स्टॉप। गाइस बैक साइड भी देखते रहो वीडियो में। बोलो गंगे मैया की गुड। तो अच्छा लग रहा है अभी, और अच्छा लगेगा आगे, नो टेंशन। रुक जाइए, अभी नहीं चलाएंगे। चलिए मूव फॉरवर्ड अगेन। ओके स्टॉप।